क्या आप लोगों ने कभी सोचा है कि छींक आने से पहले हमारी आंखें क्यों बंद हो जाती हैं? अगर नहीं सोचा है तो चलिए मैं बता देता हूँ। दरअसल छींक के दौरान हमारे फेफड़ों से हवा बहुत ही तेज दबाव के कारण बाहर निकलती है और इस समय हमारी आंखों की नसों और चेहरे की मसल्स पर बहुत ज्यादा प्रेशर पड़ता है, जिसके कारण आंखें खुद ब खुद बंद हो जाती है। अगर कोई इंसान इस समय अपनी आंखों को खुला रखता है तो उसकी आंखों में कुछ ना कुछ खिंचाव हो सकता है और उसकी आंखों में कुछ ना कुछ समस्या भी हो सकती है। बस यही कारण है कि छींक आने से पहले आंखें खुद ब खुद बंद हो जाती हैं। और कमेंट में जरूर बताना कि आपको यह फैक्ट कैसा लगा।